हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पुरानी दिल्ली की शादियों में बनने वाला देगी चिकन कोरमा। जैसा पुरानी दिल्ली की शादियों में आपने खाया होगा, एकदम दानेदार टेक्सचर होता है, बहुत अच्छी खुशबू आती है और जायका तो इसका लाजवाब होता है। तो चलिए बिल्कुल बावर्ची स्टाइल में देगी चिकन कोरमा बना करके तैयार करते हैं, जिसका जायका आपको बहुत पसंद आएगा, पुरानी दिल्ली की याद दिला देगा। इस वीडियो में मैं आपको 1 किलो चिकन कोरमा की रेसिपी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ दूंगी, जो कि बनाने में बहुत ही ईजी होगी। तरीका एकदम ईजी है, बिल्कुल बावर्ची स्टाइल। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो। तो देगी स्टाइल चिकन कोरमा बनाने के लिए मैंने एक हैवी बॉटम का बर्तन लिया है और यहाँ पे 1 किलो चिकन को अच्छी तरीके से धो के छलनी में रख दिया है, जिससे कि उसका सारा पानी निकल जाए। यहाँ पे मैंने ये हांडी ली है और इसमें मैं ये 1 प्याली भर के दही ऐड कर रही हूँ। क्वांटिटी में दही 200 ग्राम है और यहाँ पे मैंने लिए हैं 3-4 हरी इलायची, 4-5 लौंग और 1 दालचीनी का टुकड़ा। ये हम ऐड कर देंगे। दही आपको बिल्कुल खट्टी नहीं लेनी है, फ्रेश दही लेनी है। 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और 1 से 1.5 चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, जैसा आपको तीखा पसंद हो। और यहाँ पे 4 छोटे चम्मच भर के मैंने धनिया पाउडर डाला है। धनिया पाउडर इस तरह के कोरमे में थोड़ा ज़्यादा डाला जाता है, तो यहाँ पे 4 छोटे चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और नमक लेंगे आप टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो नमक मैंने 1 एंड हाफ टी स्पून इसमें डाला है। अब इन मसालों को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे सारे मसालों को मिक्स कर लेना है और यहाँ पे अदरक और लहसुन को मैंने बारीक सा क्रश करके डाला है। तो यहाँ पे 1.5 चम्मच के करीब ये होगा और आप चाहें तो बिल्कुल बारीक पेस्ट बना के डाल सकते हैं। ये मैंने 1 सर्विंग स्पून ऑयल डाल दिया इसमें। इसमें मैंने प्याज को तल के रखा हुआ है, बरिस्ता बना के रखा हुआ है, तो वो हम बाद में यूज़ करेंगे। और ये तली हुई प्याज का जो फ्लेवर है इसके अंदर बहुत अच्छा आता है, तो आप इसको ऑयल को ऐड कर लें कोरमा बनाते वक़्त। तो यहाँ पे देखिए 1 सर्विंग स्पून तो मैंने डाल दिया था, 1 सर्विंग स्पून मैंने और गरम किया है ऑयल। तो यहाँ पे टोटल मैंने 2 बड़े सर्विंग स्पून डाल दिया है ऑयल। ऑयल जो है मैंने सरसों का ही यूज़ किया है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो जब हम ये बावर्ची स्टाइल कोरमा बनाते हैं तो तेल थोड़ा-सा ज़्यादा इसमें जाता है, क्योंकि तेल में जो है चिकन की भुनाई अच्छी हो जाती है। यहाँ पे जो मैंने 1 किलो चिकन लिया था, धो के रखा था, वो इसमें डाल देंगे। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए मैरिनेट करेंगे इस मसाले के अंदर। तो ये जो कोरमा बन रहा है बहुत ही सिंपल तरीके से बनेगा, बहुत कम चीज़ों के साथ आप इसको घर पे बहुत ही टेस्टी बिल्कुल बावर्ची स्टाइल शादी पार्टियों वाला कोरमा बना के तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे चिकन मैंने मिक्स कर दिया। अब इसको 15 से 20 मिनट के लिए मैं ढक के छोड़ दूँगी और उसके बाद मैं इसको पकाने के लिए रखूँगी। तो ये मैंने तली हुई प्याज़ आपको दिखा दी है। इसको मैं बाद में मिक्सी के जार में थोड़ा-सा क्रश करके डालूँगी। 15 मिनट के बाद मैं अब इसको पकाने के लिए रख रही हूँ। फ्लेम को ऑन करेंगे, इसको ढक देंगे, मीडियम हाई फ्लेम पर इसको 6-7 मिनट पकने देंगे। जब तक इसमें अच्छा सा बॉयल नहीं आ जाता, तब तक आपको इसको पकाना है। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा सा बॉयल आ गया है। मैंने ढक के इसको 7-8 मिनट के लिए छोड़ दिया था मीडियम हाई फ्लेम पे। अब इसको एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए जो चिकन है इसके भी जूसेस रिलीज़ होंगे, दही का पानी है, इसी सब के अंदर ये बहुत अच्छी तरीके से पक जाएगा। इसमें पानी नहीं डालना है। यहाँ पे मैंने लिया 1 चम्मच जीरा, 5 लौंग, हरी इलायची 5 है और यहाँ पे आधा छोटी चम्मच मैंने लिया है ये काली मिर्च। इसको पीस के एक खुशबू वाला मसाला बना लेंगे, गरम मसाला, जो कि हम कोरमे में लास्ट में डालेंगे, जिससे बहुत ही अच्छा जायका आता है इसका। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको 7-8 मिनट और पकाया है मीडियम हाई फ्लेम पर और अभी जो है हमारा चिकन जो है गलना शुरू हो गया है। यहाँ पे देखिए आप हड्डी से जो है चिकन जो है अलग होने लगा है, इसका मतलब ये पकना शुरू हो गया है। पूरी तरह नहीं पका है, लेकिन अब ये पक रहा है। तो इसको मैं 3-4 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से भून लूँगी और उसके बाद इसमें ऐड कर दूँगी ये तली हुई प्याज़, जिसको मैंने मिक्सी में दरदरा सा पीस लिया है। पीसने के बाद अब इसको हम ऐड कर लेंगे। आप देखेंगे हम जब इसमें ये प्याज़ ऐड करेंगे और एक बार इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, तो आपके कोरमे का कलर और टेक्सचर ही बदल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसको मैंने कर दिया मिक्स और अब इसमें एक बॉयल आने देते हैं। जैसे-जैसे इसमें उबाल आने लगेगा, कोरमे का कलर चेंज होने लगेगा प्याज़ की वजह से और उसका टेक्सचर भी चेंज होने लगेगा। अब इसको 10 मिनट के लिए मैंने ढक के लो फ्लेम पे और पकाया है और 10 मिनट के बाद जो है ये देखिए हमारा चिकन कोरमा बन के रेडी है।
फ्लेम को लो कर दिया मैंने और एक बार इसको चला के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा हमारा कोरमा बन के रेडी हुआ है। तो अभी आपको इसकी ग्रेवी जो है हल्की सी पतली लग रही है, लेकिन जैसे-जैसे ये हल्का सा ठंडा होगा, सेटल होगा जैसे-जैसे ये फ्लेम ऑफ करने के बाद, तो इसकी ग्रेवी जो है थोड़ी-सी थिक हो जाएगी, एकदम दानेदार हो जाएगी और दानेदार वैसे हो चुकी है ग्रेवी। तो ये देखिए कोरमा हमारा बन गया है। अब इसमें हम ये खुशबू वाला मसाला डालेंगे, जो हमने गरम मसाला पाउडर बनाया था। तो ये मसाला बना के आप ज़रूर ऐड करें, बाहर का मसाला ना डालें। इस तरह का मसाला जब बना के डालेंगे तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है आपके कोरमे से। और अब इसमें लास्ट में हम डाल देंगे 4-5 बूंद केवड़ा वाटर की, जिससे कि और भी ज़्यादा ये खुशबूदार बन जाएगा। बिल्कुल बावर्ची स्टाइल आपका कोरमा बन के तैयार होगा, जैसे आपको लगेगा कि आपने ये देग में बनाया है और बावर्ची ने बनाया है किसी ने। तो यहाँ पे ये देखिए कोरमा मैंने मिक्स कर दिया। अब इसको ढक कर के मैं 5 मिनट के लिए छोड़ दूँगी और 5 मिनट के बाद आप अब इसका टेक्सचर और इसका कलर देखिए, बहुत ही अच्छा कोरमा हमारा बन के तैयार हुआ है। बिल्कुल बावर्ची स्टाइल कोरमा आप इस रेसिपी से घर में बना सकते हैं बहुत ही ईज़ी तरीके से। आप इसे रोटी, नान, पराठा, कुलचा जैसे भी खाना चाहें उसके साथ खाएँ। और आपको सर्व करके दिखाती हूँ कितना अच्छा ये कोरमा बना है, एकदम दानेदार टेक्सचर है इसका और बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनी है। चिकन पूरी तरह से गल गया है, सॉफ्ट हो गया है। तो आप इस तरीके से ये चिकन कोरमे की रेसिपी एक बार ज़रूर बनाएँ। अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।